नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे आस्थालिन सिरप के बारे में। और दोस्तों, उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। एक सब्सक्राइब तो कर ही सकते हैं दोस्तों, और वीडियो को पूरा देखना दोस्तों, जिससे आपको पूरी जानकारी प्राप्त हो सके। दोस्तों, आस्थालिन सिरप के कंटेंट की बात करें तो कि इसमें क्या मिलाया गया है, तो इसमें सल्बूटामॉल सल्फेट सिरप आईपी मिलाकर बनाया गया है। बात करें इसे किस बीमारी में देते हैं और कैसे यूज़ करते हैं, इसके क्या साइड इफ़ेक्ट हैं। दोस्तों, इसे सिप्ला कंपनी बनाती है, जो बहुत ही अच्छी जानी मानी कंपनी है। इसे आप किसी मेडिकल स्टोर पर आसानी से खरीद सकते हैं। बहुत सस्ती एवं अच्छी सिरप है दोस्तों, मात्र 16 रुपये में मिल जाएगी। इसे खरीद सकते हैं दोस्तों। ये सस्ती है पर बहुत ही असरदार दवा है दोस्तों। इसे अस्थमा और सीओपीडी में बहुत ही लाभकारी है दोस्तों। ये फेफड़े और लंग्स के कफ जम गया है तो उसे बाहर निकाल देता है, जिससे मरीज को जल्दी आराम मिल जाता है दोस्तों। अगर ठंड के कारण खांसी या छींकें आ रही हैं, या बहुत से लोगों को बीड़ी या सिगरेट पीने की आदत है जिसकी वजह से खांसी आ रही है, या बलगम वाली खांसी आ रही है, तो उसे ठीक करती है और मरीज़ को जल्दी आराम महसूस करा देती है। इसके यूजेस की बात करें दोस्तों, इसका यूज अस्थमा और सांस लेने में दिक्कत है तो इसका यूज किया जाता है, या जिनको ठंड की वजह से फेफड़े जम गए हैं जिसकी वजह से आराम ये पहुंचाता है, और खांसी है या बलगम आ रहा है खांसी के साथ, तो यह बहुत असरदार है, अपना असर दिखाता जल्दी। या सीओपीडी ब्रोंकाइटिस है तो इन सभी में भी इस आस्थालिन सिरप का यूज किया जाता है। इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो सूजन हो सकती है, त्वचा में रेडनेस हो सकती है, सिर दर्द कर सकता है। और भी समस्या दिखे तो डॉक्टर से संपर्क करें। बिना डॉक्टर की सलाह से कोई मेडिसिन का यूज ना करें दोस्तों। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, एक सब्सक्राइब कर सकते हैं दोस्तों, और एक सब्सक्राइब बनता है दोस्तों। वीडियो अच्छी बनाते हैं, आपके लिए बनाते हैं, जानकारी के लिए। मिलते हैं।